हड्डियों से अगर कट-कट की आवाजें आती हैं तो उसके लिए बिल्कुल सिंपल से 2 उपाय करने हैं। फर्स्ट उपाय में 1 मुट्ठी काले चने लेने हैं और एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा लेना है। दिन भर में कभी भी आप एक टाइम इसे खाते तो इसमें ढेर सारा आयरन, फास्फोरस, कैल्शियम और प्रोटीन पाया जाता है जो हड्डियों से कट-कट की आवाजें आना दूर करता है। सेकेंड उपाय में आपको 7 से 8 मेथी दाने लेने, थोड़े से पानी में ओवरनाइट के लिए सोक करने के लिए रखेंगे। मॉर्निंग में खाली पेट इसे चबाकर खा लेना है, पानी भी पी लेना है। 1 मंथ तक कंटिन्यू ये प्रयोग करेंगे तो तुरंत आपके हड्डियों से जुड़े प्रॉब्लम्स क्लियर होंगे। हड्डियों से